हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नई नई वीडियोस देखने के लिए। योर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। बच्चे का खांसी जुकाम यदि ठीक नहीं हो रहा तो आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बता रहे हैं जिससे आपके बच्चे की खांसी और जुकाम ठीक हो जाएंगे। हर साल बहुत सारे बच्चे कमजोर होने की वजह से सर्दी खांसी का शिकार हो जाते हैं। नवजात बच्चे तो अपने जीवन में पहले साल ही 7 बार सर्दी खांसी का शिकार होते हैं। दरअसल बच्चे की त्वचा बहुत कोमल होती है, इसलिए दूषित हवा, सतह या किसी संक्रमित व्यक्ति की समीपता के कारण वह जल्दी ही रोगाणुओं के संपर्क में आ जाते हैं। ऐसे में बच्चे और माँ बाप दोनों के लिए मुसीबत खड़ी हो जाती है। अमेरिकन बाल रोग अकादमी तो 6 साल से कम आयु के बच्चे को सर्दी खांसी की दवाइयाँ न देने का भी परामर्श देते हैं, क्योंकि इन दवाइयों के घातक परिणाम हो सकते हैं। ऐसे में घरेलू उपचार बच्चों को सर्दी खांसी में राहत पहुंचा सकता है, लेकिन अगर बच्चा 3 माह से छोटा है और बुखार से पीड़ित है तो आप अपने डॉक्टर को एक बार जरूर मिल लें। आइए हम आपको घरेलू उपचार बताते हैं जिससे कि बच्चे की सर्दी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। पहली चीज, नींबू। एक कढ़ाई में 4 नींबू का रस, उसके छिलके और 1 चम्मच अदरक की फांक लें। उसमें पानी डालें ताकि सारा सामान पानी में डूब जाए। इस मिश्रण को 10 मिनट तक काढ़े बनाएं, फिर बाद में पानी को अलग कर लें। अब इस तरल पदार्थ को उतनी ही मात्रा में गर्म पानी तथा स्वाद के लिए शहद मिलाएं। बच्चों को दिन में 3 से 4 बार पीने को दें। ध्यान दें कि 1 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए चीनी के स्थान पर आप शहद मिलाएं। दूसरा, शहद। 1 साल या उससे छोटी उम्र का बच्चा अगर सर्दी जुकाम से पीड़ित है तो शहद उसके लिए सुरक्षित उपचार है। 1 चम्मच नींबू के रस में 2 चम्मच कच्चा शहद मिला लें। 2 से 3 घंटे बाद बच्चे को थोड़ा थोड़ा पिलाएं। 1 गिलास गर्म दूध शहद मिलाकर पीने से सूखी खांसी एवं सीने के दर्द में राहत मिलती है। चिकन सूप। 1 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए गर्म चिकन का सूप भी एक अच्छा विकल्प है। यह हल्का एवं पोषक होता है तथा छाती जमने और नाक बंद होने से छुटकारा दिलाता है। इसमें उपस्थित एंटीऑक्सीडेंट ठीक होने की प्रक्रिया को अधिक तेज कर देते हैं। आप दिन में 2 से 3 बार यह बच्चों को सूप दे सकते हैं। संतरा। संतरे में मौजूद विटामिन सी सफेद रक्त कोशिकाओं का निर्माण बढ़ाने में सहायक होता है। यही कोशिकाएं सर्दी जुकाम के रोगाणुओं से लड़ती है। संतरा प्रतिरक्षा तंत्र को दृढ़ता प्रदान करके खांसी, गले की दर्द, नाक बहने की समस्या में राहत पहुंचाता है। 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चे को प्रतिदिन 1 से 2 गिलास संतरे का जूस पिलाना चाहिए। इससे कम आयु के बच्चों को बराबर मात्रा में पानी मिलाकर नियमित अंतराल के बाद पिलाएं। और बड़े बच्चों को विटामिन सी की खुराक अधिक करने के लिए संतरा खाने को दिया जा सकता है। अदरक। 6 कप पानी में आधा कप बारीक कटे हुए अदरक की फांकें और दालचीनी के 2 छोटे छोटे टुकड़ों को 20 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएं। बाद में इसे छान लें और चीनी या फिर शहद के साथ मिलाकर दिन में 3 से 4 बार बच्चे को पिलाएं। 1 साल से कम आयु के बच्चों को बराबर मात्रा में गर्म पानी मिलाकर पिलाएं। स्तन का दूध। माँ का दूध बच्चे के लिए अति महत्वपूर्ण है, खासकर जब वे बीमार हों। यह उन्हें अद्भुत संतुलित पोषक तत्वों की श्रृंखला प्रदान करता है जो कि उन्हें संक्रमण से लड़ने और शीघ्र स्वस्थ होने में सहायता करता है। 6 माह से कम आयु के शिशुओं को सर्दी खांसी से निजात दिलाने के लिए स्तनपान कराना चाहिए। तरल पदार्थ। आपके बच्चे को भरपूर तरल पदार्थ मिले, नहीं तो वह निर्जलीकरण का शिकार हो सकता है, जिससे समस्या अधिक गंभीर हो सकती है। शरीर में पानी का उचित स्तर मल निकास को पतला करके आपके बच्चे के शरीर से कीटाणुओं का निकास करने में और बंद नाक, छाती जमने आदि की समस्या से छुटकारा दिलाता है। यदि आपको आज की जानकारी पसंद आई हो तो इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।